दोस्तों ये लड़का इस वीडियो को बहुत गौर से देख रहा होता है, जिसमें दिखाया जा रहा होता है वीडियो वाला बंदा पन्नी की मदद से बोतल के अंदर से कैप को निकाल देता है, जिसे देखकर ये लड़का बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है। दोस्तों ये लड़का ये वीडियो फेक या रियल ये देखने के लिए मार्केट से जाकर से बोतल को खरीद लाता है और वापस से सेटअप पर आ जाता है। और दोस्तों ये लड़का अपने सेटअप पर उस वीडियो की तरह एक्सपेरिमेंट करने लगता है। दोस्तों क्या इस लड़के का एक्सपेरिमेंट उस वीडियो की तरह कामयाब हो पाता है? नहीं, ये देखने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहो। लेकिन उससे पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। देखा दोस्तों, इस लड़के का एक्सपेरिमेंट भी उस वीडियो की तरह कामयाब हो जाता है। दोस्तों ये ट्रिक रियल है।